I tell you how to we will download the slap sound effect। आप अपने मोबाइल के स्टोरेज में अपनी चिप में अपने स्लैप साउंड इफ़ेक्ट कैसे डाउनलोड करें। तो लेट्स कम इन गूगल में आ गए। अब यहाँ आपको टाइप करना है स्लैप साउंड इफ़ेक्ट MP3 डाउनलोड। ये आपको करना है। फर्स्ट पेज नंबर 1 लिखा है, वहाँ पर क्लिक करना है। कुछ इस टाइप का पेज आपके पास सामने आ जाएगा। तो हम इसे सुन लें। फर्स्ट ये ऐसे होगा तो आपको जूम कर लेना है। देखा, सुनिए। अब आपको इसे MP3 पे डाउनलोड MP3 लिखा है, इधर आपको इसे क्लिक करना है। यहाँ 3 डॉट्स हैं सबसे लास्ट में, इसको क्लिक करना है। डाउनलोड लिखा आ जाएगा, डाउनलोड पे क्लिक करना है और ये डाउनलोड हो चुका है। देखिए ऊपर देख सकते हैं आप, टिक बना है, आप देख सकते हैं। दोबारा करके दिखा देता हूँ। डाउनलोड लिखा है, यहाँ देख सकते हैं आप, टिक बन चुका है। तो हम सब कुछ ऑल आउट कर देते हैं, क्लोज ऑल। फिर आपको अपने माय फाइल्स में आना है मोबाइल के। फिर आपको डाउनलोड्स पे क्लिक करके डाउनलोड्स पे नहीं, ऑडियो पे क्लिक करना है और 1 रिकॉर्ड इस पे नहीं, डाउनलोड्स पे क्लिक करके इस पे क्लिक करना है और सुनिए। एक और बात सुन लीजिए। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको? अगर अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके। अगर आपको कुछ परेशानी हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं।